सर मैं तो यही बोलूँगी कि अगर मैं कर सकती हूँ तो कोई भी कर सकता है। कोई भी काम ना बड़ा या छोटा नहीं होता। दोस्तों आज हम आए हैं सोहना हरियाणा में। यहाँ पर नेहा जी हैं जो वुमेन एम्पावरमेंट की एक जीती जागती मिसाल हैं। इन्होंने अपने फार्म पर देसी मुर्गी पालन किया हुआ है और अपनी नौकरी के साथ साथ बहुत अच्छी तरह से अपने फार्म को चला रही हैं। तो चलिए मिलवाते हैं आपको नेहा जी से और देखते हैं इनका फार्म। मैडम बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके फार्म पे आए हैं। मैं देख रहा हूँ आपने बड़े अच्छे तरीके से मुर्गियाँ पाली हुई हैं, बत्तख भी पाली हुई हैं। सबसे पहले तो आप हमारे दर्शकों को अपना और अपने फार्म का एक छोटा सा परिचय दीजिए। नमस्ते, थैंक यू सो मच आप हमारे फार्म पे आए। मेरा नाम है नेहा, मैं अम्बाले से हूँ। मैंने बीकॉम कर रखी है और ये फार्म हमने करीब 2 साल पहले शुरू किया था। जी मैडम आप पढ़ी लिखी हैं। हाँ जी। तो पोल्ट्री फार्म करने की कैसे सूझी आपको? सर मेरे को बचपन से ही फार्मिंग का ये सब का शौक था, एनिमल्स का भी बहुत शौक है। जी। तो दिस वाज स्ट्रेंज कि हम लोग एक बार ये फार्म आ रहे थे जब शुरू ही किया था। जी। मेरे को रास्ते में वो कलर्ड बर्ड्स होती है ना, वो दिख गई और मेरे को लगा वो बेचारी पता नहीं कैसे होंगी। जी। तो मैंने वहाँ से 4 ले ली। जी। तो वो 4 से शुरू किया था हमने और वो हम काफ़ी अच्छे से देखभाल कर सके और वो सर्वाइव करी। यूजुअली बोलते हैं कि वो सर्वाइव करती नहीं है, लेकिन हमारे फार्म में वो पहली 4 जो जानवर आए थे वही थे। तो फिर मेरे को हुआ कि हाँ हम कर सकते हैं, तो वहाँ से हमने शुरू किया। फिर हमने FFG लिए पहले 50, उसके बाद फिर धीरे धीरे करके RIR लिए, फिर हमने कड़कनाथ भी इंट्रोड्यूस किए और रोड आइलैंड रेड्स। सो अभी करके यही चल रहा है। आपने बताया आप अम्बाला से हैं। हाँ जी। और ये फार्म आपका सोहना में है। हाँ जी। ये इतनी दूरी कैसे तय की आपने? सर नौकरी नौकरी में ट्रैवल काफ़ी रहा है। अच्छा। हैदराबाद में रहे हैं, वाइजैग में रहे हैं, फिर यहाँ पर आए हैं। मतलब गुड़गांव में हाँ जॉब जी, थी? जॉब थी, हाँ जी। तब आपने यहाँ सर्च किया? हाँ जी, हाँ जी। मैं देख रहा हूँ काफी बड़ा फार्म है जो आपने लिया हुआ है। हाँ जी। कितने एकड़ में है ये फार्म? ये करीब 2 एकड़ का फार्म है। 2 एकड़। हाँ जी। अपना है या लीज पे लिया हुआ? ये लीज पे लिया हुआ है। लीज पे है। हाँ जी। अच्छा आपने यहाँ पोल्ट्री की हुई है। हाँ किस बर्ड से शुरुआत की थी सबसे पहले आपने? सर सबसे पहले हमने शुरू की थी FFG से। FFG। हाँ जी। क्योंकि नए आदमी को सबसे पहले जो अप्रोचेबल है FFG ही है। जी सर। उसके बाद हमने इंट्रोड्यूस किया ये कीस्टोन गोल्डन। अच्छा। वो लाए थे करीब 100। जी। फिर हमको पता लगा कि कड़कनाथ का काफ़ी हेल्दी बेनिफिट्स हैं ये वो, तो फिर हमने कड़कनाथ इंट्रोड्यूस किए। और RIR क्योंकि कहते हैं ब्राउन अंडे आते हैं। जी। और साइज़ भी काफ़ी अच्छा होता है, लेइंग काफ़ी ज़्यादा होती है उनकी, तो हमने RIR भी लाए थे। अभी RIR हमने करीब 500 लेके रखे हैं, तो विंटर तक हमारी प्रोडक्शन बढ़ जाएगी। मतलब अभी यहाँ पर FFG है, RIR है और एक आपने गोल्डन वाला क्या नाम बताया? कीस्टोन गोल्डन। वो भी है। हाँ जी, हाँ जी। तो ये जो आपका चल रहा है बेसिकली देखो कोई भी पोल्ट्री फार्मिंग के लिए फीड की जरूरत पड़ती है। हाँ जी। और अभी अंडे आ रहे हैं? अंडे आ रहे हैं, हाँ जी। तो फीड कौन सा चल रहा है आपका? सर फीड में मोस्टली हम क्या करते हैं, पहले तो खेत पे जितना होता है वो जो ऑर्गेनिकली हम उगाते हैं, जो सब्जी उगा रहे होते हैं। तो अभी जैसे हमारे पास थे लौकी, टिंडा, हाँ जी, ये ककड़ी, ये वो जो भी हो जाए, जितनी भी सब्जी हो जो बच जाती है सेल्स के बाद वो इनके पास जाती है। अच्छा। फिर हम लेयर फीड दे रहे हैं अभी। हाँ अंडे के लिए लेयर फीड तो बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं तो अंडों का आपका प्रोडक्शन नहीं आएगा और फिर वो नुकसान होगा कहीं ना कहीं। हाँ जी। जी। अच्छा मैडम मैं देख रहा हूँ आपने इतने अच्छे तरीके से पाले हुए हैं बर्ड ये, और कोई बीमारी झेली आपने? सर शुरू में तो हुआ था, क्योंकि तब हम वैक्सीनेट भी नहीं करते थे जी, और तब इतनी नॉलेज नहीं थी। तो शुरू में FFG कहते हैं सर्वाइव ज़्यादा करते हैं वो, तब भी हमारे काफ़ी मर गए थे शुरू में जब लिया था। अच्छा। उसके बाद फिर पढ़ाई की थोड़ी पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में और पढ़ा जी। तो फिर वैक्सीनेशन करना शुरू किया। कौन कौन सी वैक्सीन कर रहे हैं अभी आप? सर लसोटा है और आई थिंक 14 डेज में एक और देनी होती है, गम्बोरो देनी होती है, वही। तो ये दोनों दे रहे हैं अभी। फर्स्ट वैक्सीनेशन तो लग के ही आती है जब हम लेते हैं। उसके बाद कोई परेशानी? उसके बाद कोई परेशानी नहीं हुई सर। अभी हम क्या करते हैं ना, इनको नेचुरली अदरक लहसुन ये वो सब खाते हैं लोग। अच्छा। नेचुरली, तो इम्यूनिटी तो आयुर्वेद का भी इस्तेमाल कर रहे हैं प्रोडक्ट का आप। ऊपर से हम इनको एप्पल साइडर विनेगर भी देते हैं इनको पानी में मिला के। बेसिकली जो लोग जिम कर रहे होते हैं, जिन्हें अपना बेसिकली इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना होता है, वो एप्पल साइडर विनेगर का यूज करते हैं। जी सर। मतलब आपने तो एकदम यूनिक काम कर बैठे आप तो। सो इम्यूनिटी बनाने की ज़रूरत बहुत पड़ी थी, बिकॉज इनिशियली लॉसेस काफ़ी हुए थे जी।
बिकॉज हमारा इन्वेस्टमेंट खुद ही किया है मतलब हमने सब में। नुकसान होने के बाद आपने सीखा जी और उससे आपने पार पाई और आज आप उससे दूर हो चुके हैं, मतलब अब जी। नुकसान नहीं है, अब जी प्रॉफिट में है। जी सर। अच्छा, फार्म चलाने के लिए देखिए आप पढ़ी लिखी हैं, पूरा टाइम तो आप यहाँ नहीं रहती होंगी, कितना टाइम देती हैं आप यहाँ पे? सर मैं करीब सुबह 4 घंटे तो देती हूँ। 4 घंटे? हाँ जी, ऑलमोस्ट। तो हेल्पर हैं यहाँ पे हाँ पोल्ट्री जी में? हाँ जी है, एक बंदा है एक बंदा जो है। पूरा संभालता है। अच्छा, जो मैं देख रहा हूँ शेड है आपका, ये शेड का साइज क्या है? सर इसका पूरे का साइज है 20 बाय 200, जी। मगर हमने बीच में पार्टीशन कर रखी है, अलग अलग ब्रीड अलग अलग ब्रीड के हिसाब से वो रखते जैसे अभी आपने नए डबल FG डाले 500 बर्ड, वो तो अलग वो है। छोटा बर्ड है हाँ तो जी। उसको अलग रखना होता जी है, सर। उसका फीड भी अलग दिया जाता जी है। सर। इस वजह से आपने सेक्शन अलग अलग किए हैं। बिल्कुल। मैडम, आप अंडों का उत्पादन ले रहे हैं, जी बर्ड भी तैयार कर रहे हैं। जी। देखिए, जब मेल बर्ड को टेबल एग के लिए जरूरत नहीं पड़ती मेल बर्ड की, जी उसे हमें सेल करना पड़ता है। जी। कहाँ सेल करते हैं आप? सर थैंकफुली हमारे कस्टमर्स काफ़ी बन गए अभी, करीब 90 रेगुलर कस्टमर्स हैं हमारे, जो रेगुलर आपसे जो लेते हैं। रेगुलर हमारे से लेते डोर हैं। टू डोर आप देते हैं? जी, डोर टू डोर मॉर्निंग डिलीवरीज होती है, क्योंकि हमारे गाय भी हैं तो उनका दूध भी जाता है, तो जी। उसी के साथ कुछ भी और ऑर्डर हो जाए तो अंडे भी, वेजिटेबल्स भी अच्छा। और घी, ये वो जो भी सामान है हमारा मतलब जो farm भी का। आपके प्रोडक्ट हैं, जी। जो गाय से घी है, हाँ जी। इनसे अंडे हैं, या किसी को चिकन चाहिए आप चिकन सब- भी देते हैं, सब तैयार करके वेजिटेबल है देते हैं। वेजिटेबल दे, डोर टू डोर आप सर्विस देते हैं। जी सर। तो बेसिकली जो आप चिकन बेचते हैं किस रेट में सेल करते हैं? सर चिकन हमारा तैयार करके देते हैं तो करीब 500 रुपये किलो बिकता है। 500 रुपये हाँ किलो। जी। और एग क्या रेट जाते हैं आपके? एग हमारा जो देसी अंडा है वो जाता है करीब 20 रुपये पर अंडा, जी। और जो हमारा कड़कनाथ है वो 40 रुपये। मैडम, मेरे को हंसी आ रही है, 40 रुपये अंडा। लोग कमेंट करेंगे कि मैडम झूठ बोल रही हैं, नहीं थोड़ा सर। इसको जस्टिफाई कीजिए। सर गुड़गांव है, यहाँ पे डिमांड बहुत है एंड जी। सप्लाई कम है। मतलब आपके जो कस्टमर हैं, आप जो डोर टू डोर आप सर्विस दे रहे हैं, उसकी वजह से आपका एग कहीं ना कहीं ये इस रेट में जा रहा है। सर और भरोसे की भी बात है, उनको पता अच्छा। है यहाँ पे हम सब ऑर्गेनिकली मतलब कर रहे हैं। ऑर्गेनिक कर रहे हैं, हाँ कोई जी। आप एंटीबायोटिक नहीं दी जा रही बिल्कुल बर्ड भी को, नहीं। आप नेचुरली आप हर्बल प्रोडक्ट पे आप इनको पाल जी। रहे हैं, उस वजह से। उस वजह से। और और क्या एक है, ट्रस्ट बड़ी चीज होता है। बिल्कुल सही कहा। तो हमारे कस्टमर्स को हम क्या बोलते हैं कि अगर वो देखना चाहें कि हम कैसे कर रहे हैं, जी। क्या कर रहे हैं, जी। वो आके देख सकते हैं, जी। बिकॉज सामने पड़ता है ना, तो लोग आके तैयार भी रहते हैं, आके देख के जाते हैं, तो उनको भरोसा बढ़ता है, उससे वो खरीदते भी हैं हमारे से फिर। मैडम, आपकी मार्केट बन गई है, लेकिन जब आपने स्टार्ट किया था तब मार्केट नहीं होगी, आपने अपनी मार्केट कैसे बनाई, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए। सब धीरे धीरे बनी। मेरी बहनें यहाँ रहती जी। हैं, मेरे फ्रेंड्स भी सब यहीं पर हैं, ऑफिस कोलीग्स हैं, तो वर्ड ऑफ माउथ बोल बोल के सबको पहले तो फ्री में बांटा काफ़ी कुछ काफ़ी अंडे भी दिए, मुर्गे भी, ये वो सब कुछ फ्री में दिया ताकि अच्छा। लोग ट्राई करें, उससे अच्छा। थोड़ा भरोसा बढ़ा जी। एंड फिर उससे लोग अब ऑर्डर करना शुरू कर दिया। अब करीब 90 कस्टमर हमारे बन गए हैं। मतलब अंडे का क्या पोजीशन है? अंडा आपका स्टॉक होता है या सेल हो जाता है? अंडे की तो अभी इसलिए हमने ज़्यादा बढ़ाए हैं क्योंकि अभी हमारा एक हफ्ते भर तक मेरे पास प्री ऑर्डर्स हैं कि मतलब अभी- एडवांस ऑर्डर है? हाँ जी, और हाँ जी। आपके पास एग नहीं है? जी सर। मतलब ये है कि भैया वेट करो, जैसे गाड़ी कोई अच्छी गाड़ी कंपनी निकालती है उसके लिए वेट करना पड़ता है, अभी बुकिंग वही करा है। दो, आपको जब आएगी गाड़ी मिल जाएगी। Yes, तो sir. वही आपके अंडे का है। जी सर। जी। अच्छा मैडम, ये बताइए आगे आपकी फ्यूचर में क्या प्लानिंग है? सर अभी तक तो हमने अपनी सारी इन्वेस्टमेंट खुद ही की है यहाँ पे, जी। तो थोड़ा फूक फूक के कदम ले रहे थे। हाँ, मतलब अपनी फंडिंग की है तो पैसा भी मतलब हिसाब से लगाना पड़ता है जी। कि कहीं कहते हैं ना, जितना बड़ा प्रॉफिट की सोचते हैं हम उतना बड़ा लॉस भी हो सकता है। जी, जी। तो धीरे धीरे कदम बढ़ाओ। सो अब जब हमारे प्रॉफिट आने शुरू हो गए हैं, अब हम आसपास ही फार्म ढूंढ रहे हैं कि कहीं एक्सपैंड करें ताकि मतलब ये 2 एकड़ का फार्म है, इसमें तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं, इतना जी, बड़ा सर। फार्म है, मतलब इसके अलावा भी और आप सर्च कर रहे हैं। जी सर। आपने, मैं देखा बत्तख भी पाली हुई है जी। आपने। ये किस लिए? शौकिया है सर। सर सब कुछ ही शौकिया शुरू तो करते हैं शौक तो अंडे तो ये भी देती हैं। जी जी जी। तो क्या करते हैं इनके अंडों का आप? सर अभी अंडे देने शुरू नहीं किए हैं। अच्छा, अभी अंडों पे आई नहीं है? जी, अभी 2 महीने ही हुए हैं करीब इनको लिए हुए। जी। एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, देखते अच्छा, हैं मतलब कि आगे कैसा आप चले। डकरी में भी आपका हाँ जी। प्लान है काम हाँ करने जी, का? तभी एक्सपैंड करना चाहते हैं, जब बड़ा करेंगे। यहाँ पर तो अभी जगह इतनी है नहीं, हाँ, तो आगे बढ़ाएंगे और जगह लेंगे तो डक्स का भी करेंगे। मतलब अभी करी हुई है, पर इसको और एक्सपेंड आप तब करेंगे जी। जब और हाँ जी, ले लेंगे। हाँ जी। अच्छा, जो हमारे दर्शक देख रहे हैं, जो माताएं बहनें देख रही हैं,
आप वुमेन एम्पावरमेंट का एक जीता जागता उदाहरण है और वो कहीं ना कहीं उनके मन में भी ये प्रेरणा आएगी कि जब ये कर सकती हैं जॉब के साथ साथ ये अपना फार्म चला सकती हैं, तो कहीं ना कहीं हम घर के बैकयार्ड में या घर में जो स्पेस है, गांव में भी जिनके पास समय, काफ़ी समय होता है लोगों के पास, और ख़ासकर जो कृषि का कार्य करते हैं, खेती करते हैं, उनके पास तो चारा भी फ्री का होता है, जो पशुपालन करते हैं, वो भी इच्छा रखती हैं, करना चाहती हैं, कहीं ना कहीं इच्छाएं दबी हुई हैं, लेकिन क्या है, देखते हैं भाई ये इंस्पायरेशन है मेरे लिए, तो उनकी इच्छाएं वो बलवती हो जाती हैं और वो करना चाहती हैं। उन्हें आप एक मैसेज दीजिए कि वो किस तरह से शुरू करें और किस लेवल से शुरू करें। मैं तो यही बोलूँगी, अगर किसी चीज़ की चाव है तो उसको करके ट्राई ज़रूर करें जी। कोशिश करें कि छोटे से शुरू करें ताकि उसमें थोड़ा एक्सपीरियंस आए जी। थोड़ा ट्राई करें, और कभी मदद की ज़रूरत हो तो हम लोग हैं, कभी भी हमारे को कांटेक्ट करें जी। जितना मिलजुल कर काम करेंगे उतना ही अच्छा होगा जी, मगर कभी पीछे ना हटें जी। दर्शकों, आपने देखा नेहा जी वुमेन एम्पावरमेंट का एक जीता जागता उदाहरण है। इन्होंने अपनी जॉब के साथ साथ एक अच्छी इन्वेस्टमेंट के बाद में अपना ये फार्म शुरू किया, छोटे लेवल से शुरू किया और धीरे धीरे इसे बढ़ाया और आगे प्लानिंग इनकी और भी बढ़ाने की है। तो ये थी हमारे साथ में नेहा जी, जिन्होंने आपको अपने देसी पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलेंगे जल्दी एक नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।